नमस्कार, मैं बताऊंगी आज आपको टॉप फीड करवाने का तरीका। ये है जो मदर मिल्क के अलावा अपन पाउडर वाला दूध जो बच्चे को पिलाते हैं उसके बारे में बताऊंगी आपको। ये उसके लिए अपन को चाहिए एक साफ गिलास, और ये लिया है अपन ने साफ गिलास, और ये थर्मस है। गर्म पानी, बॉयल पानी अपन लेंगे इसमें, जो गर्म पानी होना चाहिए, बॉयल पानी, फिल्टर पानी। उसमें से अपन ये एक कप है, इसका माप है 30 ml। 30 ml पानी इसमें डालेंगे अपन, और इसमें गिलास में ये 30 ml पानी डाल लेंगे अपन। ये डाल लिया अपन ने 30 ml पानी, जो गर्म पानी है ना, बॉयल पानी, वो अपन ने डाला है। 30 ml पानी डाल लिया, और अब ये जो मिल्क पाउडर आता है उसके अंदर ये चम्मच आती है, जो 5 ml की चम्मच होती है, ये वाली चम्मच, ये देख रहे हो आप, ये वाली चम्मच है। ये चम्मच अपन एक पाउडर की डाल देंगे इसमें। ये देखो, ये चम्मच, ये पाउडर इसमें गिलास में डाल देंगे अपन। ये डाल दिया गिलास में, और उसके बाद में इसको अच्छे से डाइल्यूट कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे चम्मच से, चम्मच की सहायता से इसको डाइल्यूट कर लिया। ये देखो, अच्छे से मिक्स करना है, इसमें लम्स नहीं रहे, ये अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपन को। ये देखो मिक्स हो गया ना, ये लो मिक्स हो गया। ये है बच्चे के लिए पाउडर वाला दूध तैयार हो गया है। ये देखो अच्छे से डाइल्यूट हो गया, और उसके बाद में बच्चे को अपन पिलाएंगे। तो बच्चे को ऐसे आराम से तरीके से पकड़ो, एक सर के नीचे हाथ लगाओ, एक साइड में अंगूठा, एक साइड में 4 अंगुली, ऐसे करके बच्चे को पीछे से अच्छे से पकड़ना है। जो बच्चे को पकड़ेंगे अपन, तो उसके गर्दन के पीछे हाथ रखेंगे। ये देखो, आप देख रहे हो ना, ऐसे गर्दन के पीछे हाथ रखेंगे, और फिर ऐसे बैठने जैसी पोजीशन में अपन बच्चे को रखेंगे। जैसे बिठाया ना, जैसे गर्दन को ऊपर रखना है, सर ऊपर रखना बच्चे का, और फिर इसमें ये अपन दूध पिला रहे हैं। ये देखो, ये आप मेरा तरीका देखो, ऐसे दूध डाला, और ये साइड में चम्मच, ये वाली जो चम्मच आती है बच्चों के लिए स्पेशल अलग से चम्मच आती है। ये चम्मच अपन बाजार में मिलेगी आपको ये बाजार में अपन को मिल जाएगी ये चम्मच। इससे अपन ऐसे साइड में चम्मच लगाएं, और धीरे धीरे हल्के हल्के हाथ से इसको बच्चे को पिलाएंगे। जैसे जैसे बच्चा शक कर रहा है, धीरे धीरे स्पून से अपन दूध पिलाएंगे। ये देखो, बच्चे ने पी लिया। अभी ऐसे और दूध डालो, और धीरे धीरे जैसे बच्चा शक कर रहा है वैसे बच्चे को अपन पिलाते रहेंगे। ये देखो, आपके सामने बच्चा शक कर रहा है ना, ये आराम से धीरे धीरे ऐसे ये शक कर रहा है बच्चा, ये पी रहा है। देखो, अच्छे से बच्चे को गर्दन ऊपर रखनी है, और बिठाने जैसी पोजीशन में रखना है, और आराम से इसको पिलाना है। ये देखो, पिला दिया, ये पी लिया बच्चे ने, पूरा दूध पी लिया, फिनिश कर लिया। ये लो, ये पिलाने के बाद में बच्चे को या तो कंधे पे ले, या फिर ऐसे मैंने पकड़ा, जैसे छाती पे हथेली रखी, दोनों साइड में ऐसे पकड़ना है, मतलब ऐसे नहीं पकड़ना, बीच में से, हाँ ऐसे पकड़ा, और फिर ऐसे हल्के हाथ से बर्पिंग करेंगे, बच्चे को डकार दिलाएंगे। बच्चे को डकार दिलाएंगे, उससे बच्चे का पेट नहीं फूलता, उल्टी नहीं करता बच्चा, और दूध आराम से डाइजेस्ट कर लेता है बच्चा। ताकि अपन डकार दिलाएंगे ना, तो गैस पास भी आराम से हो जाएगी, गैस नहीं बनती इससे। थप्पी लगा दिया। ये देखो, जो मुंह में दूध होगा, एक्स्ट्रा दूध होगा मुंह में से, ये ऐसे निकाल, ये जो मुंह में होगा अपन बर्पिंग करेंगे तो ये निकाल देगा। ये ऐसे, हाँ अच्छे से थप्पी लगा के, और फिर बच्चे को करवट दे के सुलाएंगे अपन। ऐसे साइड में अच्छे से थप्पी, हाँ बर्पिंग कर लिया, पूरी बर्पिंग होगी, डकार आ गई, उसके बाद में बच्चे को करवट दे के सुलाएंगे। बच्चे को फीड करवाने के बाद में सीधा नहीं सुलाना है, हमेशा करवट करवा के ही सुलाना चाहिए, क्योंकि सीधा सुलाते हैं उस टाइम पे बच्चा उल्टी करने के चांसेस बहुत ज़्यादा रह जाते हैं। और यदि बच्चे को करवट करवा के सुलाएंगे तो बच्चा
वॉमिटिंग भी कम करेगा, और यदि करेगा तो भी साइड में निकलेगी, क्योंकि बच्चे को सीधा सुलाते हैं तो ना तो बच्चा थूकना जानता है ना घिटना जानता है। तो इसलिए बच्चे को हमेशा करवट करवा के सुलाएं और सर की तरफ से थोड़ा ऊंचा रखें, ताकि वॉमिटिंग भी करने के चांसेस कम रहे हैं। और करवट करा के सुलाएंगे तो साइड में दूध मुंह से नीचे गिरने के चांसेस रहेंगे, इसलिए एस्पिरेट नहीं करेगा बच्चा, यानी सांस नाली में जाने की संभावना कम रहेगी उससे। और कभी भी वॉमिटिंग करता है, उल्टी करता है बच्चा, तो बच्चे को तुरंत उल्टा करो और थपथपी लगा दो, उसको थपकी लगा दो, जिससे मुंह में दूध होगा वो नीचे गिर जाएगा।